अस्सलाम वालेकुम। ये जो आपके सामने पीसी पड़ी है, ये डॉलर्स में, पैल में, कैनवर्ड में आम लगने वाली पीसी पे अल्ट्रॉन, लेकिन इसमें एक नया मॉडल आ गया है। थोड़ा सा उसमें फ़र्क है T3 में। तो उसमें E8 का एरर आता है, इसमें नहीं आता। उसमें E8 का एरर आता है। तो जब E8 का एरर आता है तो उसमें आपने किस तरह उसको कवर करना है, किस तरह उसको रिपेयर करना है, किस चीज़ का एरर। E8 बेसिक एरर E8 जो है वो इसलिए आता है जब कंडेंसर गंदा या आपका फ़ैन जो है वो उसमें एसी मोटर होती है इस जैसी, तो उसमें मसला आ जाए, स्लो हो जाए, या किसी वजह से डिस्चार्ज टेम्परेचर सेंसर ख़राब हो जाए। क्योंकि इसका मेन फैक्ट जाके डिस्चार्ज टेम्परेचर सेंसर पर ही आता है। डिस्चार्ज टेम्परेचर सेंसर या तो फिर इसका जो वैल्यू है वो डिवैल्यू हो जाती है, उसकी वजह से भी ये E8 का एरर देता है। लेकिन अगर आपने ये पूरी डिटेल वीडियो देखनी है, किस तरह रिपेयर किया, इसको किस तरह करना, किस तरह क्या करना है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स का विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे आपको पूरी इसकी एक एक चीज़ की जानकारी मिल जाएगी। तो इसको आप बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स या बाबर HVACR कोई भी सर्च कर लें तो मेरा चैनल आपको आ जाएगा। तो वहाँ पे आप सर्च कर देख सकते हैं, इस पे पूरी इसका ले सकते हैं वो किस चीज़ को किस तरह रिपेयर करना है। तो अगर आप रिपेयर करने का शौक रखते हैं लेकिन आपको करनी नहीं आती, इस काम का आपको सीखने का शौक है, तो ये मेरा दूसरा चैनल है। तो आपने ये मुझे इस नंबर पे फ़ोन करना है, तो मैं आपको ये पूरा एक डिटेल वीडियो इसमें है जिस पे आप हमें कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा रिपेयरिंग कोर्स जो फ्री ऑफ कास्ट कोर्स है वो आप ले सकते हैं और फ्री काम सीख सकते हैं मुकम्मल। अगर फिर भी कोई मसला मसाइल हुआ तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो ये शुक्रिया जी वीडियो देखने का। E8 की किस वजह से कैसे आता था, छोटा सा मैंने आपको व्यू दे दिया। इसके साथ ही खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। हमने आपके लिए एक ये सिलसिला शुरू किया है कि जो मेरे भाई फ्रिज एसी का काम करते हैं, HVACR से मुंसलिक हैं काम से, उनको सबसे बड़ा अब मसला ये आ गया है कि वो पीसीबी उनके जो है काम में इंटर हो गई है। जो पीसीबी इंटर हो गई उससे ये हुआ है कि पीसीबी को रिपेयरिंग का उनको बड़ा मसले मसाइल है कि रिपेयरिंग इसको कैसे करें, फॉल्ट बन गया, इसको कैसे ट्रेस सकते हैं, इसमें क्या मसला आ गया। तो ये मेरा सारा सेटअप आपके सामने लगा हुआ है। तो हमने एक कोर्स तैयार किया है जो आप भाइयों के लिए फ्री ऑफ कास्ट है, जिसके कोई फीस नहीं ले रहे हम किसी तरह का भी। और असरदार से हम ये काम कर रहे हैं पीसीबी रिपेयरिंग का। ये पार्ट्स हमारे पास सारे अवेल होते हैं हर तरह का, ये सारे पार्ट्स वगैरह हमारे। और ये देखें, ये एक बोर्ड होता है जो हम जिस पे काम करवाते हैं आपको, इस पे पूरे डायग्राम वगैरह सब कुछ हमारे पास होता है। तो इस पे ये आता है कि आपको समझाने में चीज की वर्किंग कैसे है, हर चीज जो है हम आपको एक एक जो चीज है वो अच्छे तरीके से आपको कवर करवा सकते हैं ये काम के लिए। और ये इसकी रिकॉर्डिंग, इसका काम मुकम्मल जो इस पे करवाते हैं वो हम ऑनलाइन जो क्लास होती है उसकी रिकॉर्डिंग हम आपको ये दे रहे हैं जो फ्री ऑफ कास्ट है। इसके मेन चीज है कि इसके पैसे नहीं है, कोई फीस नहीं हम चार्ज कर रहे कि फीस है। इसकी सिर्फ और सिर्फ जस्ट आपने कॉल करनी है और आपको ये कोर्स हमारा जो है हम प्रोवाइड आपको कर देंगे। और इससे ये चीज है कि आपको एक एक चीज हमारे पास मौजूद होती है, हर तरह का पार्ट, हर तरह का काम, हर तरह की चीज जो है हमारे पास अवेल है। और अगली चीज ये है कि जो हम इस पर रिकॉर्डिंग करते हैं, रिकॉर्डिंग इसकी मोबाइलों पे नहीं हो सकती। मोबाइल रिकॉर्डिंग का ये होता है कि मोबाइल पे रिकॉर्डिंग करेंगे तो एक तो उसका रिजल्ट नहीं होता। हमारा 8K रिजल्ट में हम करते हैं की रिकॉर्डिंग होती है, जो कि ये देख सकते हैं हम दुनिया का जदीद तरीन जो इस वक्त कैमरे आ रहे हैं वो हमारे पास होते हैं, इस पे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। और जिसपे अभी कैमरे पर रिकॉर्डिंग हो रही है वो भी लेटेस्ट कैमरा है जिसपे हम इसकी आपको रिकॉर्डिंग दे रहे हैं। 8K की रिकॉर्डिंग होती है। इसका फायदा ये है आपके लिए, कोई डायग्राम होते हैं, कोई चीज होती है तो उसको आप बासानी चीज को देख सकते हैं ताकि आपको ये पता चल सके कि इसमें क्या मसले मसाइल है, किस तरह क्या है। तो ये नंबर है मेरा, ये नंबर है भाई मेरा। अगर किसी ने राब्ता करना हो इस नंबर पे आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं, ना कि आप मुझे कॉल करें। व्हाट्सएप पे कॉल नहीं करनी, इस नंबर पे करनी है। ये नहीं कि व्हाट्सएप पे कॉल करें, आप कहेंगे व्हाट्सएप आपने उठाया नहीं है, इस पे ये कोई सिलसिला नहीं। तो शुक्रिया जी आपका वीडियो देखने का। खुदा हाफिज जी।